दोस्तों आपने मिक्सर में बहुत सी चीजों को पीसते हुए देखा होगा, लेकिन क्या होगा अगर हम बहुत सारे कंचों को एक मिक्सर में डालकर पीसने की कोशिश करें? मिक्सर टूट जाएगा या फिर कंचों का चूरा हो जाएगा। चलिए देखते हैं क्या होता है। दोस्तों इस एक्सपेरिमेंट को क्रेजी XYZ यूट्यूब चैनल वालों ने किया है और इस वीडियो का क्रेडिट भी इन्हीं को जाता है। सबसे पहले अमित भाई बहुत सारे कंचे लेते हैं और मिक्सर के जार में डाल देते हैं। फिर मिक्सर को स्टार्ट करने की कोशिश करते हैं, लेकिन मिक्सर बहुत तेज आवाज करता है। तो अमित भाई मिक्सर को बंद कर देते हैं, फिर मिक्सर को दोबारा स्टार्ट करते हैं और बहुत तेज आवाज के साथ मिक्सर चलने लगती है। दोस्तों थोड़ी देर मिक्सर चलने के बाद जब मिक्सर के जार को खोला जाता है, जब मिक्सर के जार को खोला गया तो उसे देखकर सब हैरान हो गए, क्योंकि कंचों का पूरी तरह पाउडर बन चुका था। वीडियो देखने में मजा आया।